फ्रेंड्स, आज हमारा इंग्लिश रीडिंग का डे 43 है, 43वां दिन है और आज हम सीखने वाले हैं फोनिक साउंड ऑफ डी आर एंड पी आर, जो कि ब्लेंड्स के फोनिक साउंड्स हैं। फ्रेंड्स, डी आर और पी आर सेम उसी तरह है जैसा कि हम पिछले 4 से 5 दिनों से सीखते आ रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम शुरू करेंगे डी आर साउंड के बारे में। डी आर में हमने डी और आर को ब्लेंड करके बनाया डी आर। इसे हिंदी में कहेंगे ड्र। इसका साउंड होगा जो ड्र। मैंने हिंदी यहाँ पे लिख दिया है। ड्र आपको समझने में आसानी होगी, हिंदी देखने के बाद आप इसे साउंड अच्छी तरह से कर पाएंगे प्रोनाउंस। तो ये है ड्र। एग्जाम्पल देखते हैं। ड्र, ड्रम, ड्र प्लस ड्रम, ड्रम, ड्रम। अगला है ड्रॉप, ड्र ऑफ, ड्रॉप, डी आर ड्र, ओपी का साउंड होगा ऑप, ऑप, ड्र ऑप, ड्रॉप। थर्ड साउंड हमारा है डी आर ड्र, अग, ड्रग, ड्रग। अगला साउंड है डी आर ड्र ऑ, ड्रॉ, ड्र ऑ, ड्रॉ। नेक्स्ट है ड्र आइव, ड्राइव, ड्र आइव, ड्राइव। नेक्स्ट साउंड हमारा है डी आर ड्र एस, ड्रेस, ड्रेस, ड्रेस। अगला है ड्रैग, ड्र एग, ड्रैग, ड्र एग, ड्रैग। अगला है ड्र इप, ड्रिप, ड्र आई पी इप, ड्रिप साउंड। नेक्स्ट साउंड है डी आर ड्र इम, ड्रीम, ड्र ई ड्रीम। और हमारा आखिरी साउंड है ड्रा, ड्र आ मा, ड्र अमा, ड्रामा, ड्र अमा, ड्रामा। तो एक बार फिर देखते हैं। ड्र ड्रम, ड्र ऑप, ड्रॉप, ड्र अग, ड्रग एंड ड्र ऑ, ड्रॉ, ड्र आइव, ड्राइव, ड्र एस, ड्रेस, ड्र एग, ड्रैग एंड ड्र इप, ड्रिप, ड्र इम, ड्रीम एंड ड्र आमा, ड्रामा। अगला हमारा फोनिक साउंड है पी आर, पी आर, पी प्लस आर, पी का साउंड प, आर र, इसे हम कहेंगे प्र। क्या साउंड होगा? प्र। फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। प्र एस, प्रेस, प्रेस, प्र एस, प्रेस। अगला है प्र आइस, प्राइज, प्राइस, प्र आइस, प्राइस। अगला है प्रिंट, प्र इंट, प्रिंट। नेक्स्ट है प्र आइड, प्राइड। और इसके बाद हमारा अगला है प्र आइज, प्राइज, प्र आइज, प्राइज। ये है प्राइस और ये है प्राइज। जेड साउंड है, जेड तो ज, प्राइज एंड प्राइस। ये प्राइज मतलब होता है बख्शीश, गिफ्ट होता है, और ये प्राइस किसी भी चीज़ की कीमत होती है, उसे हम प्राइस कहते हैं। प्राइज। अगला है प्र एंक, प्रैंक। आखिरी है प्र उफ, प्रूफ। तो फर्स्ट हमारा है प्र एस, प्रेस। सेकेंड है प्र आइस, प्राइस। थर्ड है प्र इंट, प्रिंट। फोर्थ है प्र आइड, प्राइड एंड प्र आइज, प्राइज। Pro ank, prank and last one is pro of, proof, proof. एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है प्रिंट एंड प्रेस, प्रिंट एंड प्रेस, प्रिंट इन प्रेस, प्रिंट इन प्रेस। सेकेंड एग्जाम्पल है ड्राइव, ड्रॉप, ड्राइव अ कार and drop her, drive a car and drop her।
थर्ड एग्जाम्पल है प्राइज एंड ड्रेस। प्राइज एंड ड्रेस। इन प्राइज गिव प्रिंटेड ड्रेस। इन प्राइज गिव प्रिंटेड ड्रेस। फोर्थ एग्जाम्पल है प्रिंट, प्रेस, ड्रॉप एंड प्राइज। द प्रिंट प्रेस ड्रॉप इट्स प्राइज। द प्रिंट प्रेस ड्रॉप इट्स प्राइज। फिफ्थ एग्जाम्पल है ड्रॉ, ड्रम एंड प्राइज। ड्रॉ अ ड्रम फॉर प्राइज। ड्रॉ अ ड्रम फॉर प्राइज। एंड सिक्स्थ एग्जाम्पल लास्ट, ड्रीम, प्रैंक एंड ड्रामा। आई ड्रीम ऑफ प्रैंक ड्रामा। आई ड्रीम ऑफ प्रैंक ड्रामा। तो फ्रेंड्स हमने कंप्लीट किया है लेसन आज का। एक बार फिर देखते हैं। ड्र साउंड डी और आर से बना है, डी आर ड्र। फर्स्ट एग्जाम्पल था ड्र ड्रम, ड्र ऑफ ड्रॉप, ड्र अ ड्रग एंड ड्र और ड्रॉ। ड्र आई ड्राइव, ड्र एस ड्रेस, ड्र एग ड्रैग, ड्र एप ड्रिप, ड्रीम एंड ड्रामा ड्रामा। एंड पी आर का साउंड था प्र, प्र एस प्रेस, प्र आइस प्राइस, प्र इंट प्रिंट, प्र आइड प्राइड एंड प्र आइज प्राइज, प्र एंक प्रैंक एंड प्रूफ प्रूफ प्रूफ। तो फ्रेंड्स आज का लेसन ख़त्म होता है यहीं पर। आप रिवीजन करते रहिए, सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। मिलते हैं अगले लेसन में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक जरूर शेयर करें, जिससे जिन्हें इंग्लिश रीडिंग करने में प्रॉब्लम्स होती है वो इंग्लिश रीडिंग सीख पाए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। थैंक यू वेरी मच।